So good afternoon, friends. I welcome all of you to the post-lunch session, for which we have with us respected Dr. Mangala Hirvade, Madam. Madam, I welcome you on behalf of UGC HRDC Nagpur for this pre-PhD coursework. Welcome, ma'am. Thank you. Thank you, Preeti. It's my honor to introduce our today's resource person. Dr. Mangala Hirvade Madam is currently working as Associate Professor at Department of Library and Information Science, RTM Nagpur University, Nagpur. She was a former head of Postgraduate Teaching Department of Library and Information Science, RTM Nagpur University, and has throughout first class career with a professional experience of more than 22 years. Friends, Madam has published presented papers at USA, South Africa, and Sri Lanka, chaired the session on IPR and copyright in 7th International Conference at Sri Lanka. She has delivered more than 200 lectures as resource person in refresher orientation courses sponsored by UGC, AICTE, and CBSE, and other institutes as well. She is promoting IPR and open access in India. She is a recognized research supervisor at our own university as well as Amravati University. Till date, under her able guidance, 17 students have been awarded PhD degree. She has guided 34 MPhil dissertations and 60 Master of Library Science dissertations as well as project works. She has published more than 130 research papers and authored 5 books and edited 11 books and conference proceedings. She has completed international research projects and minor research project as well. She is a recipient of various honors and awards. To name few, she conferred with 2011 Emerald Indian Allies Research Fund Award UK, Best Citizen of Indian Award 2011, P.V. Varghese Best Paper Award in 2002, New Delhi, Grantha Mitra Puraskar in 2010 for research and special contribution in library and information science, Shiksha Ratan Puraskar in 2011. With this brief introduction, I once again welcome you, ma'am, and I request you to please start your session. Friends, madam will cover the topics of Unit 2. In first session, she will talk on literature review and open access. Ma'am, please. Thank you, Preeti, and good afternoon, everybody. Today, I am going to cover a very important topic for research, and that is literature review. I am also going to talk on some open access resources, which will be very useful to you in your research process. So, friends, let's start with this. Okay. See, this is actually the research process. It has various steps like problem formulation, then framing of hypothesis, research design, measurements, data collection, data analysis, and generalization of your conclusions, right? Again, there will be some problem in that, and again the cycle repeats. So research process itself is a cyclic process. And at each and every step, you need information, right? Data and information. Now, my question is how your research topic should be, or how your research should be. In single word, if you want to describe it, then it should be new, okay? The basic thing is your research problem should be new. It should be unique one, right? See here, you can see ये picture जो है image, इसमें आप देख रहे हो ये जिनके हाथ में ये bill है, तो उनके हुले से ऐसे लगता है कि वो scientist है और उन्होंने बहुत सारा research किया है, but the end product of the research is bill, okay? 21st century में ये अगर end product रहा उनका, and he is asking the patent examiners to grant a patent for his invention, तो वो होगा क्या पॉसिबल? नहीं होगा. That means it is a duplication of research, right? He has wasted all his resources, his time, money, everything, right? And it was
duplication of research. It should not be granted the patent for it. ओके सो आपको आपके रिसर्च में बताना है कि हाउ योर टॉपिक इज न्यू. आप जो भी प्रॉब्लम में काम कर रहे हो इट शुड बी वेरी यूनिक. और उसको प्रूव करने के लिए आपको करना पड़ता है थरो एग्जॉस्टिव लिटरेचर रिव्यू, राइट. सो दैट इज एक्चुअली द इम्पोर्टेंस ऑफ लिटरेचर रिव्यू इन योर रिसर्च प्रोजेक्ट, राइट. नाउ व्हाट लिटरेचर रिव्यू इज. लिटरेचर रिव्यू इज अ डिस्कशन ऑफ योर नॉलेज अबाउट द टॉपिक अंडर स्टडी. Then a discussion of your knowledge that is supported by the research literature. And last but not least, it should frame a sound foundation for your study. It should justify that your topic is new. Okay, that is why we conduct review of literature in PhD process. Now, see, there are some don't aspects of this writing review of literature. अभी आप स्क्रीन पे देख रहे हो तो मैंने ये तीन एब्स्ट्रैक्ट्स किए. एब्स्ट्रैक्ट्स किए हैं हाउ अल्फाबेटिकल बाय द ऑथर्स नेम, नॉट अल्फाबेटिकली अरेंज, राइट. बट यू कैन ट्रेस दैट these are arranged hello friends आपको मैडम की आवाज आ रही है क्या? उसमें क्या है, ये ऑथर का ये कहना है करके एक एक पैराग्राफ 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 देते हैं और फिर जब वो सबमिट करते हैं थीसिस, राइट, तो उस वक्त में क्या होता है प्लेजरिज्म का जो सिमिलरिटी चेक होता है वो बहुत हाई परसेंट में आता है. सो इसके then what it is, okay, that we are going to see in subsequent slides, right. The very first goal is to demonstrate familiarity with a body of knowledge and to establish credibility. Then second goal is to show the path of prior research and how a current project is linked to it. The third goal is to integrate and summarize what is known in an area. And fourth one is to learn from others and stimulate new ideas. Okay, these are the basic goals of literature review. Then why literature review? See, this question may appear in your exam. The first thing to identify the gaps in the research. The correct answer is to identify the gaps in the research. देखिए एक ब्रॉड टॉपिक है और उसके माइक्रो थीम्स बनते जाती है. ओके, जैसे एक टॉपिक है उसके ए बी सी डी ई ऐसे पांच सब थीम्स बने, राइट. तो आपको कैसे करना पड़ेगा, ढूंढना पड़ेगा उस सब थीम में कौन से पेपर्स है. ओके, सपोज एक सब थीम में आपको अच्छे पेपर्स मिले, नंबर ऑफ पेपर्स, प्लेंटी ऑफ पेपर्स. बी सब थीम में आपको मॉडरेट मिले, लेकिन सी थीम ऐसी है कि जिसमें बहुत ही कम रिसर्च हुआ है. तो दैट कम्स द गैप गैप इन द रिसर्च. ठीक है, तो इसमें क्या होता है, ऐसी गैप्स आपको ढूंढनी पड़ती है रिसर्च में और उस एरिया में आपको काम करना पड़ता है. सो लिटरेचर रिव्यू जो होता है वो बहुत ही एग्जॉस्टिव
होना चाहिए, कॉम्प्रिहेंसिव होना चाहिए, एंड आपने अच्छे अच्छे वैल्यूएबल जो सोर्सेस ऑफ इंफॉर्मेशन है उसका यूज आपने ये चैप्टर लिखने के लिए करना जरूरी है. ओके, देन अगेन टू अवॉइड द री इन्वेंटिंग ऑफ द व्हील, दैट इज डुप्लीकेशन ऑफ रिसर्च अवॉइड करने के लिए भी लिटरेचर रिव्यू किया जाता है. देन तीसरा उद्देश्य ये होता है उसका कि टू कैरी ऑन फ्रॉम वेयर अदर्स हैव ऑलरेडी रीच्ड, मींस बाकी लोगों ने काम किया है लेकिन कौन से पॉइंट तक उन्होंने काम किया है वो पॉइंट आपको पकड़ना आना चाहिए. दैट इज एक्चुअली द एम ऑफ दिस कंडक्टिंग लिटरेचर रिव्यू इन द प्रोसेस, कि बाबा ये टॉपिक यहाँ तक डेवलप हुआ है इसके बाद में मुझे काम करना है, तो वो पॉइंट पकड़ना आना जरूरी है. देन टू आइडेंटिफाई अदर पीपल वर्किंग इन द सेम फील्ड, टू इंक्रीज योर नॉलेज इन दैट पर्टिकुलर सब्जेक्ट एरिया, देन टू प्रोवाइड द इंटेलेक्चुअल कंटेक्स्ट फॉर योर ओन वर्क, देन टू आइडेंटिफाई इफ देर आर एनी अपोजिंग व्यूज, एनी क्रिटिसिज्म इज देयर. ओके, देन टू आउटलाइन एग्जिस्टिंग नॉलेज इन योर फील्ड, टू इवेल्युएट एग्जिस्टिंग रिसर्च रिलेवेंट टू योर फील्ड, देन बाकी लोगों ने कौन से रिसर्च मेथड्स मटेरियल्स यूज किया है तो वो आपको वहां से पता चलता है. देन द लास्ट बट नॉट लीस्ट, इट शुड जस्टिफाई योर स्टडी एंड इट शुड जस्टिफाई दैट योर टॉपिक इज यूनिक वन. तो इसके लिए हमको ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप होती है रिसर्च की, लिटरेचर रिव्यू को करना बहुत जरूरी होता है. ओके, देन हम थोड़ा आगे जाएंगे. देखिए, गुड लिटरेचर रिव्यू करने के लिए, लिखने के लिए आपको रिक्विजिट्स क्या है वो हमें देखना है. प्री रिक्विजिट्स क्या है, आपको इंडेक्सिंग एंड एब्स्ट्रैक्टिंग सर्विसेज होती है, तो आपको आपके विषय के इंडेक्सेस और एब्स्ट्रैक्टिंग सर्विसेज का नॉलेज होना चाहिए, राइट. देखिए, ये जो एब्स्ट्रैक्टिंग सर्विस होती है, जैसे मैं आपको एक एग्जाम्पल देती हूँ, यहाँ पे इंडियन साइंस एब्स्ट्रैक्ट. इंडियन साइंस एब्स्ट्रैक्ट एक ऐसी सर्विस है जो आपको 1965 से इंडिया में जो भी साइंस के रिलेटेड जर्नल्स पब्लिश होते हैं तो उसमें पब्लिश हुए आर्टिकल्स की बिब्लियोग्राफिक इंफॉर्मेशन और एब्स्ट्रैक्ट्स आपको सिंगल विंडो एक्सेस में मिलते हैं. वहीं पे आपको मिल जाएंगे सभी पेपर्स. आप जस्ट कीवर्ड वहां पे देंगे तो आप को पता चलेगा कि इतने सारे पेपर्स कीवर्ड पे पब्लिश हो चुके हैं इंडिया से, राइट. तो इस प्रकार का आपके नॉलेज में कौन से है वो आपको देखना है. आपके विषय में कौन से इंडेक्सिंग एंड एब्स्ट्रैक्टिंग सर्विसेज है वो आपको देखना है. देन यू शुड हैव द एबिलिटी टू कंडक्ट एग्जॉस्टिव बिब्लियोग्राफिक सर्चेस. देखिए, आपको तो अभी सब ऑनलाइन का जमाना है, यू आर हैविंग ओपन एक्सेस लिटरेचर ऑल्सो एंड गूगल इज ऑल्सो देयर, तो आपको गूगल का भी एडवांस सर्चिंग पता होना चाहिए और आपको पूरा ट्रंकेशन, बुलियन लॉजिक क्या है, प्रॉक्सिमिटी ऑपरेटर्स क्या है, तो सर्च इक्वेशंस बनाने का जो टेक्निक है वो आपको आना जरूरी होता है. फिर तीसरा है एबिलिटी टू ऑर्गेनाइज द कलेक्टेड डेटा मीनिंगफुली. देखिए, सिर्फ डेटा कलेक्ट करना यह मकसद नहीं होता है, उसको ठीक से ऑर्गेनाइज करना भी उसके लिए स्किल्स लगता है, तो वो आपको आना चाहिए. देन डिस्क्राइब, प्रिडिक्ट एंड रिलेट ईच सोर्स टू द सब्जेक्ट ऑफ इंक्वायरी, तो ये क्रिटिकल स्किल्स भी आप में होना जरूरी होता है. देन प्रेजेंट द ऑर्गेनाइज रिव्यू लॉजिकली. देखिए, होता है ऐसे कि हम रिसर्च प्रोसेस में पूरे 5 साल हमें बहुत सारा डेटा, बहुत सारे पेपर्स मिलते हैं, लेकिन अगर आपने उसको ठीक से ऑर्गेनाइज नहीं किया तो आपको बहुत दिक्कत आती है व्हेन यू एक्चुअली स्टार्ट राइटिंग दिस पर्टिकुलर चैप्टर. और लास्ट बट नॉट लीस्ट, आपको साइटेशंस कैसे देना, तो देर आर सम स्टाइल मैनुअल्स, स्टैंडर्ड स्टाइल मैनुअल्स अवेलेबल, तो ये स्टाइल मैनुअल्स का नॉलेज भी होना चाहिए रेफरेंसेस एंड बिब्लियोग्राफी लिखने के लिए. सो दीज आर द प्रीरिक्विजिट्स बिफोर यू स्टार्ट राइटिंग योर थीसिस. आपको ये सब चीजें पता होना बहुत जरूरी होता है, राइट. अभी देखिए, राइटिंग ऑफ दिस पर्टिकुलर चैप्टर, इट रिक्वायर्स स्किल, राइट. हाउ इट शुड बी अरेंज्ड, द
the references should be arranged in tree-like structure. That is, and see, this is the main stem. Okay, you can see over here. This is the main stem, and these are the branches. That is, and this is the your topic. These are the subtopics. Then again, there can be a chance of sub-subtopic. So this is called as theoretical framework. तो ये आपका रेडी होना चाहिए कागज पे. जैसे आपका टॉपिक है उसमें जैसे आप लिटरेचर ढूंढना शुरू करेंगे तब आपको पता चलेगा कि ए थीम में पेपर मिल रहे हैं, बी थीम में पेपर मिल रहे हैं, सी थीम. तो ये ए थीम क्या है, बी थीम क्या है, सी थीम क्या है, पर्टेनिंग टू योर रिसर्च टॉपिक, ये स्केलेटन आपका रेडी होना चाहिए. देखिए ये जो चैप्टर है लिखना है आपको, उसके लिए अरेंजमेंट कैसी होती है, फ्रॉम जनरल टू स्पेसिफिक, ऐसे इस प्रकार से आपको जाना है, जनरल से स्पेसिफिक डीप इनटू द सब्जेक्ट. तो ये स्केलेटन आपका सबसे पहले रेडी होना जरूरी है. अभी देखिए इसमें ये जो एब्स्ट्रैक्ट होते हैं, ये एब्स्ट्रैक्ट अरेंज करने के लिए तीन प्रकार की अरेंजमेंट का इस्तेमाल किया जाता है. एक प्रकार जो आप देखेंगे अल्फाबेटिकली बाय ऑथर्स नेम, ठीक है, लेकिन अल्फाबेटिकली बाय ऑथर्स नेम जो आप लिखते हो तो उसमें तकलीफ क्या होती है और उसके लूप होल्स क्या है वो मैं आपको बता दूं. उसके लूप होल्स ये है कि आप जब ये ऑथर के नेम से सरनेम से अल्फाबेटिकली अरेंज करते जाओगे, तो सपोज आई एम वर्किंग ऑन नैनो टेक्नोलॉजी, ओके, तो नैनो टेक्नोलॉजी में आप देखेंगे कि जिसका सरनेम ए से शुरू होता है वो भी काम कर सकता है और जिसका सरनेम जेड से शुरू होता है वो भी काम कर सकता है. तो एक ही विषय के दो पेपर्स एक आपके चैप्टर के स्टार्टिंग में डिस्कस होगा और एक आपके चैप्टर के एंड में डिस्कस होगा. और आपको दोनों चैप्टर में दोनों पेपर्स में जो रिलेशनशिप है वो ड्रॉ करने के लिए बहुत तकलीफ होगी. सो दैट इज द थिंग. दूसरा अरेंजमेंट होता है क्रोनोलॉजिकल अरेंजमेंट. सपोज योर टॉपिक इज रिलेटेड विद ट्रेसिंग द ट्रेंड्स हाउ द सब्जेक्ट हैज बीन डेवलप्ड, ओके, तो इन दैट केस ओके यू आर गोइंग क्रोनोलॉजिकली. बट द वेरी फ्लेक्सिबल and which I would like to recommend to you, it is the thematic arrangement. Okay, so based on your collected data, you do one thing, you prepare such skeleton. Okay, आपको सब themes का एक skeleton बनाना है. जैसे एक education का topic है home visits, तो home visits में home school communication, academic achievement, then parent involvement, then volunteerism, ऐसे चार सब थीम्स में मुझे लिटरेचर मिला है. तो मैंने क्या किया कि ऐसे चार इसमें उसको डिवाइड किया. जैसे पेरेंट इन्वॉल्वमेंट में मुझे और कुछ स्पेसिफिक मिला तो सब सब टॉपिक बना दिया मैंने. तो ये स्केलेटन शुड बी रेडी बिफोर यू राइट फॉर रिव्यू ऑफ लिटरेचर. बिफोर यू राइट द चैप्टर, ये बोलने के बजाय मैं तो ये कहूँगी कि स्टार्टिंग से आप मेहनत करो इसके लिए. होता क्या है मैं बताती हूँ. अभी मेरे अंडर भी 17 स्टूडेंट्स के थीसिस अवार्ड हो गए हैं. तो मेरा एक कॉमन प्रॉब्लम स्टूडेंट्स के साथ में ये होता है कि स्टूडेंट क्या करता है, उसके पास में तो उसका यूआरएल दिख रहा है आपको. अभी जब वो सेव हो जाता है ऑफलाइन, ठीक है, आपके कंप्यूटर में या आपके पेन ड्राइव में, तो होता है ऐसे कि वो यूआरएल नहीं दिखता, उसका पाथ चेंज हो जाता है. तो आपको ऐसे लगता है कि मेरे पास में हंड्रेड्स ऑफ पेपर है और मुझे अभी कोई जरूरत नहीं है रिव्यू ऑफ लिटरेचर लिखने के लिए और कुछ चीजें देखने के लिए, तो आप गलत हो. क्योंकि आप जब एक्चुअली लिखने बैठते हो तो आपको दिक्कत आती है. क्या, तो उसका रेफरेंस देने के लिए यूआरएल ही नहीं है आपके पास में, पूरा बिब्लियोग्राफिक इंफॉर्मेशन ही नहीं है, कंटेंट है, पेपर है, लेकिन बाकी चीजें नहीं है. फिर आप क्या करते हो, आप फिर से वो चीज ढूंढने के लिए नेट पे जाओगे, गूगल पे जाओगे, हाँ, फिर से आप उसको ढूंढोगे. तो फिर से आप जब ढूंढोगे तो होता है ऐसे कि कभी कभी आपने सेव किया हुआ पेपर आपको ना मिले, ये भी चांसेस होते हैं. दूसरी चीज ये भी होती है
कि बहुत सारी नई इंफॉर्मेशन आपको मिल जाती है मीन वाइल, तो आपको लगता है ये कैसे छोड़े ये कैसे छोड़े, और आपका डेटा कलेक्शन का रिव्यू ऑफ लिटरेचर का काम फिर से जीरो से शुरू होता है। ये बच्चों के साथ का बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। और फिर क्या होता है, टाइम कम है करके इसको नेगलेक्ट किया जाता है इस चैप्टर को। देखिए आपका रिव्यू ऑफ लिटरेचर चैप्टर ऐसा होना चाहिए कि सिर्फ उस पर एक रिव्यू पेपर निकले, वो आपका प्रयत्न होना चाहिए। तो देखिए जब भी मेरा सजेशन ये है कि जब भी आपको एक पेपर मिले दैट इज वेरी कोर पेपर फॉर योर टॉपिक, तो क्या करना है आपको सिस्टमेटिकली उसको ऑर्गेनाइज करना है। सिस्टमेटिकली जैसे आप क्वेश्चनर्स बनाते हो, शेड्यूल्स बनाते हो, सबको देते हो, उसका पूरा सिस्टमेटिक ट्रैक आप रखते हो ना, वैसे ही इस चैप्टर के लिए भी शुरुआत से ही आपको सिस्टमेटिकली जाना है। सी अभी मैंने क्या किया, मैंने 1 2 3 4 थीम बनाए, ठीक है, 4 थीम बनाए। अभी मुझे एक पेपर मिला जो थीम 1 में जा रहा है, ठीक है, तो मैं क्या करूंगी, मैं उसका प्रिंट आउट लूंगी। देखिए आजकल प्रिंट कल्चर को एकदम छोड़ देना भी बराबर नहीं बात है, मैं आपको बताती हूँ, क्योंकि रिव्यू ऑफ लिटरेचर चैप्टर में प्लेजरिज्म को हटाने के लिए आपको कोशिश ये होनी चाहिए कि पूरा पेपर आप पढ़े, केवल ऑथर के एब्स्ट्रैक्ट पे आप डिपेंड मत कीजिए। देखिए अभी यहाँ पे क्या हुआ, मैंने वो पेपर का प्रिंट आउट निकाल लिया और मैंने उसके ऊपर में एक ब्लैंक पेज स्टेपल कर दिया। ओके अभी ये ब्लैंक पेज किस लिए, तो आप सबसे पहले उसका रेफरेंस देने के लिए जो जो आपको बिब्लियोग्राफिक डिटेल्स लगती है वो लिखो, उसके बाद में ऑथर का एब्स्ट्रैक्ट वैसे के वैसे आपको नहीं लेना है, उसमें आपको पैराफ्रेजिंग करना है, इम्पोर्टेंट कीवर्ड्स लेने हैं उसमें से, ठीक है। उसके बाद में आप गो थ्रू द पेपर, रीड द पेपर, और उसको रीड करने के बाद में जो ऑथर ने एब्स्ट्रैक्ट में नहीं दिए ऐसी भी कुछ चीजें हो गई, उसके मेजर फाइंडिंग्स हो गए, उसके रिसर्च मेथडोलॉजी के बारे में कुछ लिखा होगा, उसने कोई स्टैटिस्टिकल टेस्ट यूज किया है तो उसके बारे में लिखा होगा, तो ऐसे पॉइंट्स करके पॉइंट्स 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 करके आप खुद के नोट्स निकालो वो पेपर के ऊपर में, और फिर ऐसे 4 फाइल्स बनाओ, 1 2 3 4, और ऊपर में लिख दो कि ये पर्टिकुलर पेपर जो है ना वो थीम ए में जाएगा, राइट, और फिर ए में वो पेपर डाल दीजिए। तो ऐसे कंटिन्यूअस प्रोसेस है ये, रिव्यू ऑफ लिटरेचर के लिए मैं 2 दिन दूंगी, 2 दिन ये करूंगी, ऐसा नहीं है। एज एंड व्हेन यू गेट द इम्पोर्टेंट पेपर्स यू शुड प्रॉपरली डॉक्यूमेंट दैट पेपर, वो जरूरी होता है, अदरवाइज अगेन रिपीटेशन ऑफ वर्क यू विल फेस। ओके फिर मुझे और एक पेपर मिला जो बहुत अच्छा पेपर है, लेकिन वो क्या कर रहा है, वो पेरेंट इन्वॉल्वमेंट को भी डिस्कस कर रहा है और होम स्कूल कम्युनिकेशन को भी डिस्कस कर रहा है। तो आप उसके नोट्स निकाल के ऊपर में लिखो कि थीम ए में भी डिस्कस करना है इसको और सी में भी डिस्कस करना है। तो जब आप लिखने जाओगे तब आप थीम ए में उस पेपर को थीम ए के पर्सपेक्टिव से या उसके कवरेज के हिसाब से आप डिस्कस करेंगे, थीम सी में भी आप उसको डिस्कस करेंगे सी के कॉन्टेक्स्ट में, राइट। तो देखिए ये फ्लेक्सिबिलिटी आपको केवल थीमेटिक अरेंजमेंट में ही मिलती है, आपको ये फ्लेक्सिबिलिटी इसमें नहीं मिलती है, अल्फाबेटिकल अरेंजमेंट में और क्रोनोलॉजिकल अरेंजमेंट। सो आई वुड लाइक टू रिकमेंड थीमेटिक अरेंजमेंट फॉर योर रिव्यू ऑफ लिटरेचर, राइट। थोड़ा आगे चलते हैं, अभी टेक्निकली स्पीकिंग रिव्यू ऑफ लिटरेचर चैप्टर के 4 भाग होते हैं, 4 पार्ट्स। ओके सबसे पहला होता है इंट्रोडक्शन। देखिए एक चीज मैं आपको बता दूं, जैसे व्हाट इज लिटरेचर रिव्यू, व्हाट इज द गोल ऑफ लिटरेचर रिव्यू, व्हाट आर द ऑब्जेक्टिव्स ऑफ लिटरेचर रिव्यू, ये सब लिखने की जरूरत नहीं है। जैसे रिसर्च में व्हाट इज रिसर्च ये लिखने की क्या जरूरत है, टाइप्स ऑफ रिसर्च ये लिखने की क्या जरूरत है। अरे आप सीधा बिजनेस पे आइए, मैं तो आपको बताती हूँ कि अभी इतने सेंसिटिव सॉफ्टवेयर है, पूरे जबरदस्त सॉफ्टवेयर अवेलेबल है सिमिलैरिटी चेक के, आप ये सब लिखते बैठोगे तो सिमिलरिटी चेक जो है बहुत बढ़ जाएगा। और कल मैं आपको प्लेजरिज्म के ऊपर बताऊंगी, और उसके लिए जो सजाए है पनिशमेंट यूजीसी की है वो देखने के बाद में आप
डर जाओगे, समझ में। तो एक्स्ट्रा कुछ लिखना ही नहीं है, डायरेक्ट बिजनेस पे आना है। आप आपके टॉपिक के बारे में एक पैराग्राफ दो पैराग्राफ में डिस्कस करो, खत्म, ठीक है। फिर उसके बाद में आपको एक चीज प्रोमिनेंटली लिखनी है कि हाउ मेनी पेपर्स यू हैव सिलेक्टेड फॉर डिस्कशन इन दिस चैप्टर, वो आंकड़ा आपको लिखना है। सी सपोज द रिसर्चर हैज सिलेक्टेड 110 पेपर्स, ओके, फॉर डिस्कशन इन दिस पर्टिकुलर चैप्टर, ओके। तो 110 पेपर्स को 110 लिख के बोल्ड करो। क्यों मैं बता रहा हूँ, क्योंकि जब आप वाइवा फेस करते हो और आपको पता नहीं कि आप कितने पेपर्स आपने टोटली डिस्कशन के लिए लिए हैं, तो होता ऐसे है कि एग्जामिनर पूछता है हाउ मेनी पेपर्स यू हैव सिलेक्टेड फॉर रिव्यू ऑफ लिटरेचर, तो आप बोलोगे 70 या 80 होंगे सर, 70 है या 80 है, तो ये क्वेश्चन आता है। और अगला क्वेश्चन आता है आपने ही किया है ना काम, तो आपको पता नहीं आपने कितने पेपर्स को डिस्कस किया है, तो वो आता है। तो वो आंकड़ा वहाँ पे लिख दीजिए कि टोटल 110 पेपर्स, रिलेवेंट पेपर्स हैव बीन डिस्कस्ड इन दिस पर्टिकुलर चैप्टर, ओके। और फिर तीसरा चीज होता है कि फ्रॉम वेयर यू हैव टेकन, दैट एक्चुअली शोज द क्वालिटी ऑफ योर रिव्यू, आपने वो कहाँ कहाँ से लिए। आप अगर कहेंगे कि हमने ये पर्टिकुलर पेपर्स जो है वो पीयर रिव्यूड हाई इम्पैक्ट फैक्टर जर्नल से लिए हैं, उसके बाद में हमने ये इंडियन साइंस एब्स्ट्रैक्ट से लिए हैं, या कोई साइकोलॉजी का डेटाबेस है वहाँ से लिए हैं, ओके, साइकेट से लिए हैं, कहाँ कहाँ से लिए, साइंस डायरेक्ट से लिए हैं। तो ये सब जो जो आपने सोर्सेस यूज किए हैं वो सबको आपको यहाँ पे लिखना है, तभी एग्जामिनर को पता चलेगा कि ये रिसर्चर ने काफी मेहनत की है ये पर्टिकुलर चैप्टर के लिए, ओके। सो सबसे पहले इंट्रोडक्शन, देन नंबर ऑफ पेपर्स यू हैव सिलेक्टेड, तीसरा फ्रॉम वेयर यू हैव टेकन, ओके, दो सोर्सेस यू हैव टू राइट इन वन और टू पैराग्राफ ओवर हियर। फिर चौथा पॉइंट यहाँ पे लिखना है कि हाउ यू हैव अरेंज्ड इट, ओके, तो आपने कैसे अरेंज किया है, वेदर यू हैव फॉलोड अल्फाबेटिकल अरेंजमेंट और यू हैव फॉलोड क्रोनोलॉजिकल अरेंजमेंट और थीमेटिक अरेंजमेंट। इफ इट इज थीमेटिक अरेंजमेंट देन गिव दैट पर्टिकुलर स्केलेटन ओवर देयर, ना आप वो स्केलेटन दे दीजिए वहां पे, ताकि सब चीजें क्लियर क्लियर हो जानी चाहिए। लिखो वहां पे द रिसर्चर हैज फॉलोड थीमेटिक अरेंजमेंट फॉर डिस्कशन एंड द थीमेटिक अरेंजमेंट इज एज बिलो करके वो स्केलेटन आप डाल दीजिए वहां। सो दिस बिकम्स योर इंट्रोडक्शन पार्ट, दैट इज द फर्स्ट पार्ट, ओके, ऑफ योर चैप्टर। नाउ द सेकेंड पार्ट, दैट इज एक्चुअली द बॉडी ऑफ रिव्यू ऑफ लिटरेचर। अभी आपको क्या करना है कि आपने जो थीम्स बनाए हैं वो एक एक थीम वाइज यहाँ पे जाना है। सपोज मेरा जो थीम ए है उसमें मेरे पास में 15 पेपर्स मिले हैं, 15 पेपर्स। देखिए मैं आपको एक चीज बताती हूँ, ये थीमेटिक अरेंजमेंट करने से क्या होता है, मैं आपको फायदा बता रही हूँ कि 110 पेपर्स है तो उसको ऑर्गेनाइज करना, उसको इंटर रिलेट को रिलेट करना बहुत मुश्किल हो जाता है। लेकिन ये 15 पेपर्स का मैं लिखने के लिए ले रही हूँ, तो मुझे नेचुरली मेरे खुद के नोट्स भी है ना उसके ऊपर में, तो मुझे बराबर पता चलता है कि अरे इसके और इसके रिजल्ट जो है ना वो सिमिलर है, अरे इसकी और इसकी रिसर्च मेथोडोलॉजी सिमिलर है, इनके दोनों के जो फाइंडिंग्स है ना वो थोड़े अपोजिंग फाइंडिंग्स है, तो ये कोरिलेशन मैं वहाँ पे कर सकती हूँ एंड दैट बिकम्स द एनालिसिस पार्ट, ओके। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे पहला सब टॉपिक लीजिए, वो सब टॉपिक के बारे में थोड़ा सा एक पैराग्राफ लिखिए, फिर लिखिए कि ये पर्टिकुलर थीम के अंतर्गत हमको 15 पेपर्स मिले हैं एंड द मोस्ट रिलेवेंट पेपर्स हमने डिस्कशन के लिए चुने हैं, ये 15 पेपर्स का आंकड़े को भी बोल्ड कर दो, और फिर एक एक पेपर करके उसका जिस्ट जो है अलॉन्ग विथ योर नोट्स। देखिए मैं बार बार ये बोल रही हूँ कि ऑथर का एब्स्ट्रैक्ट वैसे के वैसे लिखना अवॉइड करो, बिकॉज सॉफ्टवेयर उसको पकड़ लेगा। इसीलिए आपको क्या करना है, खुद के नोट्स डाल के उसको डिस्कस करना है। तो ऐसे 15 पेपर्स का जब आपका डिस्कशन हो जाता है इंडिविजुअल लेवल पे, फिर आता है वो 15 पेपर का जिस्ट
मतलब जो आप अपनी चीजें नोट की है और उसका जो जिस्ट है वो आपको सेक्शन वन का या थीम ए का समरी करके आपको लिखना है। ठीक है, वो 15 पेपर्स का समरी आपने लिख दिया आखिरी में, वो होने के बाद में अभी आपको टॉपिक बी पे आना है, थीम बी पे आना है। तो थीम बी पे आने के पहले देखिए, जो थर्ड पर्सन इसको रीड करता है तो इसमें एक कंटिन्यूटी होना चाहिए, कहीं पर भी वो अटकना नहीं चाहिए। ओके, तो इसके लिए एक ट्रांजिशन पैराग्राफ होता है। ट्रांजिशन पैराग्राफ में क्या होता है, आप ए और बी का संबंध बताते, वो होने के बाद में आपको क्या करना है कि उसका समरी लेना है 10 का, बराबर है। फिर उसका समरी लिखने के बाद में आपको ट्रांजिशन पैराग्राफ लेना है, जो बी और सी का जो ये है संबंध है उसको बताए, एंड स्मूथली गो टू सी देन डी देन ई। सो हाउ मेनी थिंग्स यू हैव चूजन, यू राइट इट एज इन दिस मैनर। तो दिस विल बी अ वेरी सिस्टमैटिक प्रोसेस टू ऑर्गेनाइज योर डेटा, एंड ऑल्सो इट विल गिव यू द स्कोप टू डिस्कस। ओके, जब आप डिस्कस करेंगे तो आपको बहुत सारी ओरिजिनलिटी आ जाएगी आपके लिटरेचर में। ठीक है, सो पहला है इंट्रोडक्शन, फिर है बॉडी ऑफ रिव्यू ऑफ लिटरेचर, देन थर्ड पार्ट जो होता है वो होता है आपका ये कंक्लूजन, दैट इज समरी। देखिए, बहुत सारी जगह मैंने देखा रिव्यू ऑफ लिटरेचर का समरी लोग देते नहीं, लेकिन वो समरी जब तक उस चैप्टर का आप लिखेंगे नहीं तब तक वो चैप्टर कंप्लीट नहीं माना जाता। सो ये पूरे पेपर का जो भी जिस्ट है, इम्पोर्टेंट ऑब्जर्वेशंस है, ये पूरे चैप्टर का वो आपको आखिरी में समरी में, निचोड़ जिसे हम कहते हैं, समरी में लिखना है। ठीक है, दैट इज द थर्ड पार्ट, मीन्स इंट्रोडक्शन, देन बॉडी ऑफ रिव्यू ऑफ लिटरेचर, देन थर्ड वन इज समरी फॉर द होल चैप्टर, एंड लास्टली यू शुड गिव द रेफरेंसेस। ठीक है, एट द एंड ऑफ द चैप्टर। अभी ये रेफरेंसेस जो है वो आपको एट द एंड ऑफ द चैप्टर देना है। सो ये चार पार्ट्स होते हैं ये रिव्यू ऑफ लिटरेचर चैप्टर। सो दिस इज एक्चुअली द ऑर्गेनाइजेशन ऑफ रिव्यू, इंट्रोडक्शन, बॉडी ऑफ लिटरेचर रिव्यू, कंक्लूजन दैट इज समरी, एंड लास्टली यू कैन सी ओवर हियर द रेफरेंसेस शुड बी गिवन प्रॉपरली। ठीक है, फॉलोइंग एपीए, एमएलए और शिकागो स्टाइल, राइट। नाउ आई एम कमिंग टू अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। देखिए, व्हाट इज एक्चुअली द डिफरेंस बिटवीन रेफरेंस एंड बिब्लियोग्राफी, कैन एनीबडी टेल मी? यस, एनीबडी वॉन्ट टू से अबाउट दिस, और यू आर कंफ्यूज विथ व्हाट इज रेफरेंस एंड व्हाट इज बिब्लियोग्राफी? यस, हेलो प्रीति मैडम, एम आई ऑडिबल? यस मैडम, यू आर ऑडिबल। यस मैडम, यू आर ओके, ऑडिबल ना? ओके, सी व्हाट इज रेफरेंस एंड व्हाट इज बिब्लियोग्राफी। सी, हियर यू कैन सी वन थिंग, सर्कुलर ब्रैकेट, सरनेम ऑफ द ऑथर, कॉमा 1997, दैट इज ईयर ऑफ पब्लिकेशन। ओके, दिस इज कॉल्ड अ शॉर्ट रेफरेंस। फ्रेंड्स, रेफरेंस वो होता है जो आपने
सोर्स देखा है, पढ़ा है, और उसमें से यू हैव बोरोड सम आइडिया, टेक्स्ट, इमेज और टेबल और डेटा, यू हैव यूज दैट इन योर थीसिस, ओके, दैट बिकम्स योर रेफरेंस। मैं फिर से बोलती हूँ, क्योंकि रिसर्च स्कॉलर्स जो होते हैं उनको इसी चीज में बहुत गड़बड़ होती है, व्हाट इज रेफरेंस एंड व्हाट इज बिबलियोग्राफी। ओके, रेफरेंस मींस द सोर्स यू हैव सीन, यू हैव रेड एंड यू हैव बोरोड समथिंग फ्रॉम दैट पर्टिकुलर सोर्स एंड यू हैव रिटन इन योर थीसिस। ओके, तो वो बन जाता है आपका रेफरेंस। ठीक है, references should always be given at the end of the chapter, right? references दो प्रकार के होते हैं, एक होता है short reference like this, जो आपके running text में लिखे जाते हैं, और दूसरा होता है full reference। PPT नहीं जी सर। हेलो, हाँ PPT मैडम, जूनिस PPT शुरू है मैडम, ते introduction, reiterate the research। जुनेस पीपीटी आहे, मी मुद्दाम ठेवली तुम्हाला दाखवायला। ठीक आहे, पीपीटी इज ओके, मी तुम्हाला एक्सप्लेन करते, नंतर आय विल गो टू अनदर थिंग। तुम्हाला समजतंय ना हे रेफरन्स म्हणजे काय? हॅलो, आय एम गोइंग व्हेरी स्लो। ठीक आहे, पहा रेफरन्स बद्दल मी तुम्हाला सांगितलं, तर हा छोटा रेफरन्स असतो जो रनिंग टेक्स्ट मध्ये येतो, राईट, अँड यालाच तुम्हाला कंप्लीट रेफरन्स ऍट द एंड ऑफ द चॅप्टर द्यावा लागतो। ठीक आहे, त्याच्यामध्ये तुमची पूर्ण बिब्लिओग्राफिक इन्फॉर्मेशन त्याच्यामध्ये येते, ही पहिली गोष्ट। देन व्हॉट इज बिब्लिओग्राफी, अँड तुम्ही जर का वाटलं तर तुम्ही स्वतःला अनम्यूट करू शकता, अँड यू कॅन आस्क मी क्वेश्चन, किंवा मी क्वेश्चन विचारला तर यू कॅन ट्राय टू गिव्ह द आन्सर्स। ओके, नाव व्हॉट इज बिब्लिओग्राफी, अभी बिब्लियोग्राफी हम थीसिस के एंड में लिखते हैं, राइट। अभी मुझे एक बात, मैं प्रश्न पूछती हूँ, आपको आंसर देना है। अभी मैंने चैप्टर वन में रेफरेंसेस दिए, चैप्टर टू में दिए, चैप्टर थ्री में दिए, ऑफकोर्स फोर्थ चैप्टर मेरा एनालिसिस का है, तो उसमें मेरे खुद का काम है, तो उसमें रेफरेंस देने की जरूरत नहीं पड़ी मुझे, और पांचवा कंक्लूजन है तो उसमें भी नहीं दी। तो ये चैप्टर वन में मैंने सपोज 10 रेफरेंसेस दिए, चैप्टर टू में 100 रेफरेंसेस दिए रिव्यू ऑफ लिटरेचर, और चैप्टर थ्री में मैंने 25 रेफरेंसेस दिया, राइट। तो ये पूरे रेफरेंसेस आपको बिब्लियोग्राफी में लेना जरूरी है या नहीं? कैन एनीबडी आंसर दिस क्वेश्चन? जरूरी है मैडम, आवश्यक है। यस मैम, इट इज मैंडेटरी, आवश्यक है, इट इज मैंडेटरी। ओके, यस, और कोई अपोजिंग व्यू वाला है? इट इज नॉट रिक्वायर्ड। देखिए फ्रेंड्स, आई वुड लाइक टू शेयर विद यू वन थिंग। हमारे खुद के डिपार्टमेंट में एक वाइवा हुआ था, और उन्होंने कहा था कि यू हैव रिपीटेड ऑल द रेफरेंसेस इन बिब्लियोग्राफी, डू यू वांट टू इंक्रीज द साइज ऑफ योर थीसिस? वो डुप्लीकेशन नहीं होगा क्या? यस और नो? देखिए यही एक बेसिक चीज बच्चों को पता नहीं रहती है, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन रेफरेंस एंड बिब्लियोग्राफी। रेफरेंस क्या होता है? द थिंग्स यू हैव रेड, ओके, और आपने यूज किया उसको, उसमें का कुछ पॉइंट्स आपने आपके थीसिस में यूज किए, दैट बिकम्स योर रेफरेंस। वो आपने ऑलरेडी एंड ऑफ द चैप्टर में दिया है। और बिब्लियोग्राफी का मतलब क्या होता है? एडिशनल रीडिंग, ये हमेशा ध्यान में रखिए। डोंट रिपीट ऑल दोस रेफरेंसेस इन योर बिब्लियोग्राफी, देयर इज नो नीड ऑफ इट। आपको बिब्लियोग्राफी में कैसे देना है, जैसे आपको एक चीज का एब्स्ट्रैक्ट मिला लेकिन फुल टेक्स्ट आपको नहीं मिला, तो आप उसको यूज नहीं कर पाए आपके पूरे थीसिस में। लेकिन आपको लगता है कि ये मेरे टॉपिक को जो आगे लेके जाएगा तो उसको ये काम का होगा, तो मैं उसके लिए बिब्लियोग्राफी बना के देती हूँ। और आपके लास्ट चैप्टर में आप एरियाज फॉर
फर्दर रिसर्च सजेस्ट करते हो, तो वो एरिया से रिलेटेड आपको कोई लिटरेचर मिल रहा है राइट, तो वो लिटरेचर आप क्या कर सकते हो उसमें दे सकते हो. देयर इज नो मीनिंग ऑफ डुप्लीकेटिंग द थिंग्स इन योर थीसिस. समझ में आया है बेसिक चीज? हेलो यस मैम, हमेशा ध्यान में रखिए, डोंट रिपीट द थिंग्स इन योर थीसिस, इट गिव्स वेरी बैड इंप्रेशन. सो दिस इज द बेसिक डिफरेंस, क्योंकि आपने थीसिस तो एक ही बुक बनेगा ना आपका, 10 volumes तो नहीं बनेंगे, बराबर है? सो यू शुड फॉलो दिस टाइप ऑफ पैटर्न. और बिब्लियोग्राफी में हमेशा एडिशनल रीडिंग्स दो, ताकि आपकी बिब्लियोग्राफी आगे के रिसर्चर्स को काम आए. ओके, नाउ आई विल गो अहेड. See, it is rightly said by Jenny Erlich that technology can become the wings that will allow the educational world to fly farther and faster than ever before, if we will allow it. Okay? आज का जो युग है वो पूरा डिजिटल युग है, राइट? हमें क्या क्या नहीं मिलता है इस इंटरनेट के द्वारा, है ना? www has become the largest library of the world, right? Before I go to open access topic, I would like to ask you one thing. Do you know how to give the references? Yes. अगर आपको नहीं पता है MS Word में कैसे references generate किया जाता है, bibliography generate किया जाता है, तो I would like to give you demonstration over here. Yes. Yes, madam. Yes. Do you know that word utility? Yes, madam. Teach, ma'am. So, yes, ma'am. मी घेऊ नको, मी ते कव्हर नको करू का? व्यवहारे मॅडम ने केले कव्हर. हा मॅडम, काही लोकांना नाही आहे. ओके, सो एक मिनिट, हा जस्ट जस्ट वन सेकंड. आय विल जस्ट स्टॉप केलं मी शेअरिंग, परत मी दुसरं करते, शेअर करते. Is this screen is visible to you? Yes, madam. Yes? Yes. Okay. See, now suppose I am writing something over here. I have taken this from a book. Okay. So you go to these references. Okay. Insert citation. Click on this. Add new source. Okay. And select over here book. Okay, this is, and you write all the details over here. You say, my name is Mangala Hirwade. Okay, the title of my book is Chicago Style Manual. I will just say Chicago Style Manual. Okay, then year of publication, it is 2010. The seed and city, it is published. I don't have time because my dream is so big. Okay, publisher is S. Chand. And standard number nahi likha to bhi chalta hai. See, some more information if you want to give, this is this. But these are mandatory fields. Okay, so click on OK. So here, the by default it is ISO 690, but you can change the style. You can go to APA, then this is the short reference. Okay, suppose I have written this from a journal article. It is a journal article. Again, go to insert citation,
then add new source, then again select over here, it is journal article. Okay, so it is journal article. Suppose Prachi Kale. See here, one thing you should remember कि आपका नाम जो है वो पहले आपका फर्स्ट नेम देना है और बाद में आपका सरनेम देना है. डोंट डू काले प्राची, तो वो उल्टा कर देगा यहाँ पे जब जनरेट करेगा तब. ओके, सो डाटा एंट्री करते वक्त उसका आपको ध्यान रखना है. सपोज इट इज टाइटल, टाइटल इज हार्वर्ड स्टाइल, हार्वर्ड स्टाइल. ओके, देन जर्नल नेम इज इंफॉर्मेशन एज, इंफॉर्मेशन एज. ओके, देन ईयर ऑफ पब्लिकेशन इज 2011. कौन से पेजेस पे ये आ रहा है आर्टिकल मेरा, तो 12 से 15 पेजेस पे आ रहा है. ओके, देन जर्नल को इश्यू नंबर, वॉल्यूम नंबर्स भी होते हैं, राइट? तो आप ये मोर फील्ड्स में जाके इश्यू नंबर और वॉल्यूम नंबर डाल दीजिए. सपोज वॉल्यूम इज 5 एंड इश्यू इज 2, ओके, इसको ओके कर दीजिए. तो देखिए ये शॉर्ट रेफरेंस जनरेट हो गया. नाउ दिस इज आई हैव टेकन फ्रॉम द लाइब्रेरी वेब पेज ऑफ आरटीएमएनयू. ओके, सो हियर यू कैन सिलेक्ट ओवर हियर इंसर्ट साइटेशन, ऐड न्यू सोर्स, एंड हियर यू सिलेक्ट डॉक्यूमेंट फ्रॉम वेबसाइट. ओके, अभी यहाँ पे आप देख सकते हो कि ऑथर कौन है, तो लाइब्रेरी में लिखा हुआ कुछ चीजें है, तो मैं यहाँ पे लिखती हूँ प्रकाश काले. ओके, नेम ऑफ द वेब पेज आरटीएमएनयू लाइब्रेरी. ओके, एंड नेम ऑफ द वेबसाइट इट इज आरटीएमएनयू. ओके ओके, समबडी इज सेइंग इट इज वेरी इजी मैडम. ओके, लेकिन सबके लिए इजी नहीं होता क्योंकि यहाँ पे हेट्रोजीनस क्राउड है, राइट? सो हम फटाफट फटाफट देख लेते हैं. हमने 2021 में इसको एक्सेस किया है. आप यहाँ पे जब भी आप वेबसाइट से इंफॉर्मेशन लेते हो तो आपका कौन से महीने में और कौन से दिन आपने एक्सेस किया है वो इंफॉर्मेशन देना जरूरी होता है. ओके, मंथ इज सपोज इट इज मार्च एंड टूडे इज 20, एंड यू कैन राइट हियर वो लाइब्रेरी का जो URL होगा वो आप यहाँ पे देंगे. जैसे मैं जल्दी जल्दी में ये दे देती हूँ. ओके, इट इज ओके, ये आ गया, राइट? अभी सपोज मुझे इसके रेफरेंसेस जनरेट करने हैं, तो यू गो टू रेफरेंसेस सेक्शन. ओके, and here is bibliography option, you click on bibliography. okay, and insert bibliography. so ये APA 5th edition के हिसाब से generate हो जाते हैं. suppose if you want to go for Chicago, click on this. अभी ये Chicago style होगी, like that. suppose numbering systems if you want, you can go for numerals. ठीक है, तो इस प्रकार से जो है वो आप यहाँ पे जनरेट कर सकते हो. ओके, नाउ आई एम अगेन शेयरिंग माय पीपीटी ओवर हियर. जस्ट अ सेकंड. So friends, this is the digital world and you will get a number of resources through your www. Okay. So today is one more very important concept, that is open access. What do you mean by open access literature? Open access literature means the literature which is available on the web. It is free of cost. Then you can access it in full text and it is also free from cost. Copyright. It means for accessing this literature, or if you want to take some
portion from open access literature, there is no need of taking permission of the authors. Okay, so this open access literature, why open access? देखिए ओपन एक्सेस में अगर आपका पेपर है तो उसकी विजिबिलिटी, उसका यूज, उसका इम्पैक्ट बढ़ जाता है, ठीक है, वो पेपर ज्यादा से ज्यादा लोगों तक जाता है, दैट इज द कंसेप्ट ऑफ ओपन एक्सेस. नाउ ये जो ओपन एक्सेस रिपोजिटरीज होती है, दैट इज ऑल्सो अ वेरी इंपॉर्टेंट सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन. उसमें मेटा डाटा होता है, सो इजीली आप ब्राउज कर सकते हो, सर्च कर सकते हो, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स पर बनी होती है और सर्च इंजन्स इनको ओपन एक्सेस रिपोजिटरीज को इंडेक्स करते हैं. जैसे गूगल में आपने कुछ टाइप किया तो आपका पेपर जो है वो अपीयर होगा गूगल में, जिससे गूगल से भी आपको उसका एक्सेस मिलेगा. लॉन्ग टर्म प्रिजर्वेशन एंड परमानेंट DOIs एंड URLs, ये कुछ एडवांटेजेस होते हैं ओपन एक्सेस रिपोजिटरीज के. देखिए व्हेनेवर वी गो फॉर सर्चिंग हमको बहुत कुछ चीजें मिलती है, सो ये इंफॉर्मेशन ओवरलोड का जो प्रॉब्लम है वो हमारे साथ में हो सकता है. तो फ्रेंड्स यू मस्ट नो सम स्पेसिफिक सोर्सेस ऑफ इंफॉर्मेशन. ओके, जैसे इंटरनेट बेस्ड लाइब्रेरीज कौन सी है, वर्चुअल लाइब्रेरीज कौन सी है, तो वो मैं अभी इस सेक्शन में आपको बताने जा रही हूँ. देखिए देयर इज अ प्रोवर्ब, गिव अ मैन अ फिश, फीड हिम फॉर अ डे एंड टीच अ मैन टू फिश, ही फीड्स हिमसेल्फ फॉर लाइफ टाइम, राइट. नाउ आई वुड लाइक टू शेयर हियर सम इंफॉर्मेशन अबाउट इंडियाज पॉलिसी. ओके, साइंस टेक्नोलॉजी एंड इनोवेशन पॉलिसी. देखिए इसमें उन्होंने एक रिकमेंडेशन दिया है, वन नेशन वन सब्सक्रिप्शन. ठीक है, यहाँ पे उन्होंने कहा कि जो भी साइंस से रिलेटेड जर्नल्स है तो वो सब जर्नल्स के लिए गवर्नमेंट विल नेगोशिएट विद द पब्लिशर्स, और वो सब जर्नल्स जो है वो अंडर ओपन एक्सेस आपको दिए जाएंगे. ओके, और देर इज वन मोर रिकमेंडेशन बाय नेशनल नॉलेज कमीशन ऑफ इंडिया इन 2005, जिसके चेयरमैन थे सैम पिट्रोडा जी, और उन्होंने एक रिकमेंडेशन दिया था कि इंडिया में जो भी गवर्नमेंट फंडेड रिसर्च है इट शुड बी एक्सेसिबल अंडर ओपन एक्सेस. और उसी कारण क्या हो गया कि हमारे जो R&D सेंटर्स है, जैसे CSIR है, उसके बाद में ICMR, ICAR, ICSSR, तो ये लोग जो भी जर्नल्स पब्लिश करते हैं दीज आर मेड अवेलेबल अंडर ओपन एक्सेस पॉलिसी. आगे चलते हैं. Can you see this? Just a second. मैडम फ्रॉम 52. यस मैम. ओके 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 झालं झालं. ओके, सो आई वॉज टॉकिंग अबाउट ओपन एक्सेस मूवमेंट. ओके, सो ओपन एक्सेस लिटरेचर इज अवेलेबल इन वेरियस फॉर्म्स, दैट इज ओपन एक्सेस जर्नल्स आर देर, ओपन एक्सेस आर्काइव्स आर देर, देर आर इंस्टीट्यूशनल रिपोजिटरीज, there are electronic thesis and dissertations repositories, and there are OER and OCWs. OER stands for open educational resource and OCW stands for open courseware, right? आगे चलते हैं. We will see one by one open access journals. See, these journals are available free of cost and you can access these journals under open access, that is free from copyright also. So there are some single window access directories for these open access journals. So these four are very important directories. That first one is directory of open access journals, DOAJ.
The second one is free medical journals. Then Hiwire Press portal is there, and OpenJGate is there. See, this directory of open access journals is very good source for getting free information. Okay, see, this is actually the homepage of directory DOAJ, and you can see over here the current coverage. You can see over here there are 15,054 journals, then 12,088 searchable at article level. These journals are contributed by 133 countries, and these many articles are available for searching and browsing. And as of April 2020, 282 Indian journals are also listed in this DOAJ. Now, see, these are the search interfaces given. You can go by journal wise or article wise by giving the keywords. These are all the subjects covered over here, you can see. Okay, and see the publishers. Okay, so elsewhere it's very reputed publisher. So इनके publish किए हुए journals को आपको DOAJ से single window access मिलता है along with the back volumes. Okay, suppose I have given the keyword COVID-19. Okay, so these many results were found. 8309 papers were found, and every paper you can access in full text over here. Okay, so you can use this particular thing for your keywords. Okay, now you can see this is one of the paper downloaded over here, and click on this full text. So this full text link will be there. यहाँ पे आपको फुल टेक्स्ट मिल जाएगा. स्क्रॉल डाउन द थिंग्स, 10 पेजेस का ये पेपर है जो आपको यहाँ पे फ्रीली मिला है. देयर इज वन मोर, दैट इज हाईवायर. ओके, सी, इट इज गिविंग फ्री एक्सेस टू डेवलपिंग इकोनॉमिक्स टू दिस मेनी जर्नल्स. सो यू कैन आल्सो ट्राई दीज जर्नल्स. दिस इज वन ऑफ द जर्नल, एडवांसेस इन न्यूट्रिशन ओवर हियर, एंड यू कैन सी ओवर हियर वेरी इंपॉर्टेंट थिंग गिवन. 7.265 इज द इम्पैक्ट फैक्टर ऑफ दिस जर्नल. I'll be talking on this impact factor also today itself. I will try to cover. Okay, then volume 11, issue 4 of July 2020. This is the TOC given, and this is the full text article. In this way, you can try. There is one more, free medical journals. So, isme ye sab vishay jo hai, uske upar ke journals aapko yahan se milte hai. 508 journals ko access yahan se milta hai aapko. And see journals with impact factor greater than 2, इस प्रकार से आप impact factor wise भी आप इसको ये करते हो. और कुछ कुछ journals इसमें ऐसे है कि उसमें embargo period है, that is free after 1 to 6 months के बाद में वो आपको open access देते हैं उन journals का, that is called as embargo period. And there is also JGate is the subscribed source, but open JGate is a free source that also you can try. Okay, it gives access to 7937 open access journals from different subjects. You can see over here, engineering and technology is also there, arts and humanities is also there. Okay, and you can make the searches like I have given the keyword business. Suppose I want to see this particular article in full text. So click on full text links. See, smart business, the customer is not always right. This is the full text. You can also make advanced searches by using Boolean logics. Okay, stock prices, economic growth. So, ये दो papers उसमें आए हैं multiple terms के लिए. See friends, this e-world is very interesting one, and you can see one special message in this particular slide. That is, the paper was accepted and published on the same day. देखिए, ये जो e-journals होते हैं तो बहुत सारे जो वर्ल्ड वाइड रेपुटेड पब्लिशर्स होते हैं उनके अर्ली साइट्स होते हैं. जैसे रिव्यूअर्स और एडिटर्स को लगा कि ये पेपर में बहुत अच्छा कंटेंट है और वो आज के आज उसके फाइंडिंग्स लोगों तक पहुंचना है, तो वो अर्ली साइट्स जो होते हैं उनके उसमें वो पेपर पब्लिश कर देते हैं. ओके, दैट इज द एक्चुअली द एडवांटेज ऑफ ई जर्नल्स. देखिए, इन 2006 आई ट्राइड विद दिस Daily magazine, it is published from America, and you can see one thing over here के इनका policy है कि 21 days में आपको बताना होता है. ये आपका paper whether it is accepted
और नॉट एक्सेप्टेड और नीड्स रिविजन, तो ये 21 डेज में आपको देते हैं। तो बहुत सारे जर्नल्स ऐसे हैं जो क्विक पब्लिकेशन जो है वो करते हैं, और उसके बारे में आपको पता होना बहुत जरूरी होता है। अभी देखिए कैसे चीजों को अपॉर्चुनिटी मिलती है, यू गो टू एंड पब्लिश इन ओपन अंडर ओपन एक्सेस। जैसे मेरा ये एल्सवियर जर्नल में एक पेपर पब्लिश हुआ था, यू कैन सी ओवर हियर दिस वाज द पेपर, और ये पेपर लोगों ने रीड किया एंड आई रिसीव दिस अपॉर्चुनिटी। इट इज यूनिवर्सिटी एट अल्बानी, स्टेट यूनिवर्सिटी ऑफ न्यूयॉर्क, और उन्होंने कहा था कि वो IGI ग्लोबल एनसाइक्लोपीडिया ऑफ साइबर बिहेवियर पब्लिश करने वाला है, तो उसके लिए इंडिया का गवर्नमेंट पोर्टल्स का केस स्टडी दो। तो उन्होंने मुझे वो मेल में ये पेपर का रेफरेंस दिया था कि हमने आपका ये पेपर पढ़ा एंड आपको इनविटेशन दे रहे। तो मेरा 25 पेजेस का एक रिपोर्ट जो है गवर्नमेंट पोर्टल्स का, इसमें पब्लिश हुआ है एनसाइक्लोपीडिया ऑफ साइबर बिहेवियर। So you should go for publications in online journals also. So India ke jo 282 journals free of cost mil rahe aapko through DOAJ, to wo ye hai dekhi Current Science, Journal of Chemical Sciences, Indian Academy of Sciences publish karta hai inko. These are available under open access. Then INSA ke kuch journals hai, indianjournals.com hai, Kamla Raj Enterprises hai, Medin at NIC के open access journals है, then Medno publications के 48 journals है, तो ये सब आप यहाँ पे देख सकते हो। तो these are for e-journals. Now I would like to tell you about some digital library projects also. There are so many digital library projects going on. एक सबसे बड़ा project हुआ था, that is known as 1 million book project. देखिए ये जो particular project था, it was led by Carnegie Mellon University School of Computer Science and University Libraries. Okay, in 2007 mein inka aim tha to digitize a million books, right? Abhi iske jo centers hai wo India mein bhi situated hai, China mein bhi situated hai, aur unhone kya kiya ki digital library banayi, the universal digital library. Aur yahan pe unhone kya kiya ki किताबें लाइब्रेरी से मंगवाई गई और उनको स्कैन करके उन्होंने इसमें टिफ इमेज फॉर्मेट में यहाँ पे उन्होंने दिया है। सी ये लाइब्रेरी एक्सेस करने के लिए आपको एक टिफ प्लगइन का जो सॉफ्टवेयर होता है वो डाउनलोड करना पड़ता है आपकी सिस्टम, राइट। अभी मैं आपको दिखाती हूँ कि इसमें सर्चेस जो है वो एडवांस सर्चेस भी है, सिंपल सर्चेस भी है, एंड जैसे ये सब सब्जेक्ट्स दिए हैं, आपको आपका सब्जेक्ट यहाँ पे चूज करना है। अभी यहाँ पे देखिए मैंने एक सब्जेक्ट चूज किया, इस प्रकार से किताबें आ रही है, एंड सपोज आई वांट टू रीड दिस, तो आप क्लिक कीजिए तो वो बगल की विंडो में इंफॉर्मेशन आएगी उसकी, और यहाँ से आप उसको टिप व्यूअर जो है वहाँ से आप उसको रीड कर पाएंगे। यहाँ पे देखिए बहुत पुरानी सी पुरानी किताबें भी आपको मिलेगी, एंड सी द स्टैटिस्टिक्स आप यहाँ पे देख सकते हो कि कौन से विषय की कितनी किताबों को उन्होंने डिजिटाइज किया है। यू कैन सी एग्रीकल्चर मोर देन 13,000, देन बायोलॉजी यू कैन सी मोर देन 16,000, देन हियर इकोनॉमिक्स 32,000, एजुकेशन 1,61,000, देन इट कंटिन्यूस, देन यू कैन सी हियर हिस्ट्री 91,673, देन लैंग्वेज यू कैन सी मोर देन 13,000, literature 69,000, it goes, see here mythology books are also there, 568 books, then you can see over here philosophy, politics, then robotics 190 books, so this is the figure actually. So itne sare kitabon ko digitize kiya gaya and all this library is accessible under open access. Abhi dekhiye har ek subject ke जो रिसर्चर्स होते हैं उनके अलग अलग प्रॉब्लम्स होते हैं, राइट। जैसे मुझे एक ने पूछा ओरिएंटेशन क्लास में, एक लेडी थी, उसने मुझे पूछा, उसका टॉपिक जो था वो था कि कैसे गणपति को हाथी का सर क्यों, तो इसके लिए एक कहानी है, स्टोरी है, तो ऐसे ही कुछ उसने उसकी जो स्टोरीज है उसका कंपाइलेशन करना उसका टॉपिक ऑफ रिसर्च था।
तो उन्होंने मुझसे पूछा कि मैडम ये हिंदू धर्म में शादी के बाद में मंगल सूत्र पहनते हैं, उसके पीछे की स्टोरी मुझे नहीं मिली, वो कहाँ मिल सकती। मैं बोली ट्राई दिस पर्टिकुलर लाइब्रेरी, क्योंकि इसमें बहुत पुराना पुराने बुक्स जो है वो डिजिटाइज करके रखे हैं। कुछ 3 4 महीने के बाद में दैट लेडी कॉल्ड मी पर्सनली और कहा मैडम मुझे बहुत सारी चीजें मिल गई है यहाँ ये लाइब्रेरी से एंड आई एम वेरी हैप्पी। सो हर एक रिसर्चर की अलग अलग आवश्यकताएं होती है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी वालों की अलग होती है, लिटरेचर वालों की अलग होती है और इसकी हमारे इंटरडिसिप्लिनरी वालों की अलग अलग होती है। तो ये सब चीजें जो है वो अलग अलग विषयों से डील करती है। देखिए यहाँ पे कुछ मैन्युस्क्रिप्ट्स भी मिलेंगे आपको और जब से प्रिंटिंग शुरू हुआ तब से आप देखेंगे किताबें ये 2020-21 तक अभी आ गया है। ये रफ एनालिसिस मैंने आपको यहाँ पे दी ये लाइब्रेरी का। देन देर इज वन मोर अ वेरी इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव ऑफ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, मिनिस्ट्री ऑफ HRD। उन्होंने कहा है कि वन लाइब्रेरी ऑल ऑफ इंडिया, मतलब पूरा केजी से पीजी तक एक ही जगह पे आपका उपलब्ध इंफॉर्मेशन उपलब्ध होना चाहिए। ओके तो ये एम से ये हमारी नेशनल लाइब्रेरी ऑफ इंडिया बनाई गई। तो आप यहाँ पे लॉग इन हो सकते हैं, लॉग इन इज फ्री, द होल थिंग ओवरव्यू इज व्हाट अवेलेबल अंडर ओपन एक्सेस। सी हियर स्कूल लेवल, देन यू कैन सी COVID-19 रिसर्च रिपोजिटरी भी उन्होंने बनाई है, उसमें आपको लेटेस्ट डॉक्यूमेंट्स मिलेंगे, लाइक वीडियोस मिलेंगे, डेटा सेट्स मिलेंगे, स्कॉलरली पब्लिकेशंस मिलेंगे, जर्नल एंड कॉन्फ्रेंसेस के बारे में पता चलेगा, देन इनोवेटिव आइडियाज और फंडिंग्स उसके बारे में पता चलेगा। तो इस प्रकार से आप यहाँ पे पूरा इंफॉर्मेशन जो है केजी टू पीजी आप यहाँ से ले सकते हो। आपके रिसर्च के लिए भी अगर कुछ चाहिए तो यू कैन सर्च फॉर विद दिस लाइब्रेरी। ओके आप लॉग इन हो जाइए आपके ईमेल आईडी से और उसके बाद में यू कैन गो फॉर एक्सेसिंग। सी आई वॉज इंटरेस्टेड इन COVID-19, तो मैंने COVID-19 का लिटरेचर यहाँ पे देखा, तो उन्होंने इंस्टीट्यूशन वाइज यहाँ पे बताया है। तो सपोज मुझे जॉन्स हॉपकिंस का देखना है तो इसको मैंने क्लिक किया तो ये पूरा डैशबोर्ड आ गया। देन यू कैन सी दिस इज वीडियो लेक्चर डोनेट प्लाज्मा, देन यू कैन सी ओवर हियर इनोवेशन टू रिस्पॉन्ड COVID-19, सो इनोवेटिव आर्टिकल्स आर ऑल्सो गिवन। ओके अभी इसको जब आप सर्च करते हो तो 3 स्टेजेस सर्च होता है, जैसे आई हैव टेकन ओवर हियर सोशल साइंसेस। ओके तो सोशल साइंसेस से रिलेटेड आपको इतने सारे ये मिलेंगे डॉक्यूमेंट्स। देन मैंने उसको और स्पेसिफिक किया, लॉ किया सोशल साइंसेस में, तो देखिए यहाँ पे आप देख सकते हो इतने सारे डॉक्यूमेंट्स मुझे मिले। इट इज मोर देन कितना है, बहुत सारे है। ओके तो फिर मैंने और स्पेसिफिक सर्च किया, ये थर्ड लेवल मुझे आए, कितने आए 2 लाख, मोर देन 2 लाख डॉक्यूमेंट्स मुझे मिले क्रिमिनल लॉ पे। सपोज आई वांट टू सी दिस, तो ये मैंने क्लिक किया तो पुसाट की डिजिटल लाइब्रेरी में डॉक्यूमेंट है। मैंने व्यू ओपन किया तो इट इज अ क्वेश्चन पेपर। ओके तो क्वेश्चन पेपर मुझे यहाँ पे मिला है और आप यहाँ पे देखेंगे ये जो 2 लाख डॉक्यूमेंट है जो क्रिमिनल लॉ पे आधारित है, तो उसमें आर्टिकल्स 525 है, बुक्स 4204 है, करस्पॉन्डेंस 1 है, जर्नल्स 3 है, लॉ एक्ट्स जो है 27,000, लॉ जजमेंट्स है 1,69,000, मीडिया आर्टिकल 3 है, क्वेश्चन पेपर्स 11 है एंड रिकॉग्निशन 1 है। तो इस प्रकार से यू कैन टेक द इंफॉर्मेशन फ्रॉम अवर नेशनल डिजिटल लाइब्रेरी ऑफ इंडिया। देन देर इज वन मोर डिजिटल लाइब्रेरी दैट इज DOAB, इट इज फॉर ओपन एक्सेस बुक्स। जैसे DOAJ है इट इज फॉर जर्नल्स, दिस इज फॉर ओपन एक्सेस बुक्स। ओके अभी यहाँ पे सर्च बॉक्स है, यू कैन मेक द सर्चेस। जैसे मैंने क्रिमिनल एंड लॉ इसको लिया है एज कीवर्ड्स और देखिए मुझे यहाँ पे 8 बुक्स आए, एंड दिस इज टेररिज्म क्रिमिनल लॉ एंड पॉलिटिक्स। सी दिस इज 300 पेजेस बुक, नाउ यू कैन एक्सेस इट फ्री ऑफ कॉस्ट फ्रॉम DOAB, राइट। देन विल गो अहेड,
There are some more digital library initiatives from government of India. जैसे एक है डिजिटल सांस्कृतिक संपदा पुस्तकालय, दैट इज कल्चरल हेरिटेज डिजिटल लाइब्रेरी. और यहाँ पे आप देख सकते हो कि पारंपरिक साहित्य, मौखिक महाकाव्य, इट इज स्पेशली मेड फॉर हिंदी स्पोकन रीजन्स जो है भारत के, यहाँ पे राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, तो इस प्रकार का साहित्य आपको यहाँ से मिलता है. जैसे आप यहाँ पे सिंहासन 32 देख सकते हो. यू कैन सी राजस्थान के बारे में चाहिए तो आपको भौगोलिक, देन पुरालेखा स्रोत, जैन साहित्य, ये सब चीजें मिलेंगे यहाँ पे. डिजिटल इमेजेस मिलेंगे, राइट, लोक संस्कृति के बारे में, सॉन्ग्स के बारे में मिलेंगे. तो दिस इज ऑल्सो अ वेरी गुड इनिशिएटिव. ओके, जैसे यहाँ पे बुद्ध की कहानियां मुझे पढ़नी है, तो देखिए बुद्धिस्ट फेबल्स, बुद्धिस्ट क्लासिक्स एंड लाइफ एंड लेजेंड्स ऑफ बुद्धा, तो इतनी सारी कहानियां आपको यहाँ पे एक्सेस करने के लिए मिलती है. देयर इज वन मोर स्पेशल लाइब्रेरी, दैट इज मुक्त बोधा. इट इज इंडोलॉजिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट की लाइब्रेरी है. यहाँ पे आपको मैनुस्क्रिप्ट्स मिलेंगे. यू कैन सी न्यू कलेक्शन इन द मुक्त बोधा डिजिटल लाइब्रेरी, द वैदिक मैनुस्क्रिप्ट कलेक्शन ऑफ जोगलेकर, कोडलेकर एंड सांबा दीक्षिता फैमिलीज. आपको करना, देखिए इनका एक कैटलॉग है. कैटलॉग में से अगर कोई एक बुक आप क्लिक करते हो तो इस प्रकार से वो बुक खुल जाती है यहाँ पे. तो इट इज अ स्पेशल लाइब्रेरी. देखिए इस प्रकार से ये बुक खुल गई. एंड दिस इज द लिंक फॉर मैनुस्क्रिप्ट्स. यू कैन सी, सपोज इफ यू वांट टू सी दिस मैनुस्क्रिप्ट्स, तो ये यहाँ पे शुरू हो गया. एनीवन यू कैन क्लिक, सी 20 फोलियोज है इसके और ये मैनुस्क्रिप्ट आ गई. तो इस प्रकार से आपको लिटरेचर मिलते जाता है. और आपका हमारा इंडिया का एक नेशनल मिशन फॉर मैनुस्क्रिप्ट है, तो उसमें उन्होंने जहाँ जहाँ पे मैनुस्क्रिप्ट है, जैसे यूनिवर्सिटी लाइब्रेरीज में मैनुस्क्रिप्ट होते हैं, मंदिर मठों में मैनुस्क्रिप्ट होते हैं, ठीक है, तो किसी के पर्सनल कलेक्शन होते हैं, तो ये सबको उन्होंने लोकेट किया, ट्रेस किया और उसका एक डेटाबेस बनाया जिसका नाम है भारतीय कृति संपदा. और वो डेटाबेस आपको बिब्लियोग्राफिक इंफॉर्मेशन के लिए आप यहाँ पे एक्सेस कर सकते हो. सपोज इफ यू वांट टू सर्च फॉर दिस, तो आपको ये कहाँ मिलेगा, भंडारकर ओरिएंटल रिसर्च इंस्टीट्यूट पुणे में मिलेगा, राइट. तो इस प्रकार से उन्होंने ये पूरा बिब्लियोग्राफिक डेटाबेस जो है इंडिया के मैनुस्क्रिप्ट्स का, उसको लोकेट करके, ट्रेस करके उसका इन्होंने डिजिटलाइज करना शुरू किया है. नाउ सी फ्रेंड्स, दिस इज ऑल्सो गवर्नमेंट ऑफ इंडियाज इनिशिएटिव, विज्ञान प्रसार डिजिटल लाइब्रेरी. क्लास 1 से लेकर क्लास 12 तक बच्चों को जो भी रेफरेंस बुक्स लगती है उसका पूरा उन्होंने यहाँ पे दिया है. एंड लॉग इन और आराम से बच्चे ऑनलाइन इसको पढ़ सकते हैं. ओके, देन देयर इज वन मोर इंटरनेशनल चिल्ड्रंस डिजिटल लाइब्रेरी. इसमें भी बच्चों के लिए बहुत अच्छे बुक्स है, फ्री ऑफ कॉस्ट ओपन एक्सेस लाइब्रेरी है ये. देखिए इस प्रकार से क्लासिफिकेशन दिया है, बच्चों का जिद है रेड कवर का बुक भी पढ़ना है तो वैसे, एज वाइज, देन साइज ऑफ द बुक, देन कैरेक्टर्स यूज्ड. एंड यू कैन सी दिस इज वन ऑफ द बुक. व्हेन यू क्लिक ऑन दिस आइकॉन इट विल ओपन एंड बच्चे आराम से पढ़. तो दिस इज ऑल्सो वेरी गुड इनिशिएटिव. स्टोरी प्लेस जैसे भी चीजें है जो बच्चों को स्टोरीज बताती है. अगेन कमिंग टू आवर अकेडमिक्स, आपको अगर फॉरेन पब्लिश्ड बुक्स कुछ जरूरत है तो यू कैन ट्राई फॉर प्रोजेक्ट गुटेनबर्ग. देखिए यहाँ पे आपको 20,000 से भी ज्यादा किताबें यहाँ पे आपको फ्री ऑफ कॉस्ट एक्सेस होंगी. तो आप इसको लिख लीजिए प्रोजेक्ट गुटेनबर्ग. ओके, देन देयर इज वन मोर वेरी इंटरेस्टिंग वेबसाइट, लिब्री बुक्स, और इट इज फ्री पब्लिक डोमेन फॉर ऑडियो बुक्स. ये आपको क्या देती है, ऑडियो बुक्स को एक्सेस देती है. ओके, विल सी, जैसे यहाँ पे देखिए ब्राउजिंग दिया हुआ है और यू कैन सी सब्जेक्ट वाइज भी आप देख सकते हो, लैंग्वेज वाइज भी देख सकते हो. मैंने थोड़ा लैंग्वेज वाइज देखने की कोशिश की तो इंग्लिश के 28,000 बुक्स जो है वो ऑडियो बुक्स यहाँ पे अवेलेबल है एंड 489 बुक्स इन प्रोग्रेस. वैसे ही मैंने हिंदी देखे तो हिंदी के 5 बुक्स है, फिर मैंने मराठी देखी तो मराठी
एक बुक जो है ऑडियो बुक यहाँ पे अवेलेबल है मानवीय अधिकार जागतिक जाहिर तो लिब्री बुक्स इज फॉर ऑडियो बुक्स। देखिए यहाँ पे आप सर्च कर सकते हो जैसे आपको चिल्ड्रन नॉन फिक्शन पढ़ना है साइंस रिलेटेड क्लासिक्स एंड मिस्ट्री फिक्शन पढ़ने हैं तो पढ़ने हैं यानी सुनने हैं ऑडियो बुक ओके जनरल फिक्शन सुनना है तो इस प्रकार से आपको ये बुक्स की लाइब्रेरी जो है आप यहाँ से देख सकते हैं। नाउ आई एम कमिंग टू अ वेरी इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव ऑफ यूजीसी दैट इज इन 1991 यूजीसी ने इंटरनेट सेंटर की स्थापना की एंड उनके बहुत सारे इनिशिएटिव्स जो है वो अभी है राइट। अभी यहाँ पे आप देख सकते हो कि ई कंसोर्शियम में ई शोध सिंधु है शोध शुद्धि प्लेजरिज्म सॉफ्टवेयर के लिए है और कॉलेज लेवल के लिए उन्होंने एक कंसोर्शियम टाइप दिया है दैट इज एनलिस्ट प्रोग्राम। ये सब इंफॉर्मेशन के सोर्सेस है जो आपको दिए ओके। देन ओपन एक्सेस इनिशिएटिव्स इनके है इनफो पोर्ट है देन इंफ्लिपनेट की खुद की इंस्टीट्यूशनल रिपोजिटरी है देन शोध गंगा एंड शोध गंगोत्री एंड यहाँ पे आप देख सकते हो कि देर इज वन ई कंटेंट क्रिएशन प्रोग्राम दैट इज ईपीजी पाठशाला then vidwan database is there vidya mitra is there and it is also giving you the access to incat matlab india mein jitne universities ke opacs hai to uska access aapko yahi se mil jayega aur soul is the library management software। abhi dekhiye ye e shodh sindhu jo hai usme aap yahan pe dekh sakte ho ki kya statistics uska hai right e shodh sindhu aur ye शोध सिंधु का जो एक्सेस है आपको यूनिवर्सिटी लाइब्रेरी में मिल जाएगा प्रोवाइडेड इफ यू आर मेंबर ऑफ दैट पर्टिकुलर लाइब्रेरी ओके। तो उसमें से आप यहाँ से ये रिसोर्सेस जो भी है ई शोध सिंधु में वो आप यहाँ से एक्सेस कर सकते हो राइट। देखिए इसमें क्या क्या है यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो रेप्यूटेड पब्लिशर्स है उनके डेटाबेसेस है उनके जर्नल्स है वो सबको एक्सेस आपको मिल मिलता है ई शोध सिंधु से। जैसे वेब ऑफ साइंस है थॉमसन एंड रूटर का तो वेब ऑफ साइंस से आपको बहुत क्वालिटी जर्नल्स हाई इंपैक्ट फैक्टर जर्नल्स पे जो पेपर्स पब्लिश हुए हैं तो ओपन एक्सेस ये इसका एक्सेस होने की वजह से आप उसको देख सकते हैं ओके। और आप इनके फुल टेक्स्ट जो जर्नल्स है वो ये सब पब्लिशर्स के आप एक्सेस कर सकते हो if you are member of university library right। और आप यहाँ पे देखेंगे यहाँ पे उन्होंने उर्कुंड सॉफ्टवेयर का जो है एक्सेस आपको दिया हुआ है थ्रू शोध शुद्धि तो आप आपका पेपर यहाँ पे लॉग इन करके देख सकते हो इफ अगेन इफ यू आर द ऑथराइज मेंबर ऑफ द लाइब्रेरी ओके। एंड दिस इज द प्रोग्राम एटलीस्ट प्रोग्राम इज फॉर कॉलेज लाइब्रेरी तो यहाँ से भी एंड दिस इज इंफ्लिपनेट की खुद की इंस्टीट्यूशनल रिपोजिटरी है वो हर साल एक कैलिबर करके कॉन्फ्रेंस इंटरनेशनल करते हैं तो उसके पूरे पेपर्स आपको यहाँ से मिल जाएंगे इस प्रकार से। जैसे ये पेपर है एक धीमन सर का तो यू कैन सी इंफ्लिपनेट इज ऑल्सो it has also created one database of experts kaise aapko ek particular topic mein experts chunne hain so you can go to vidwan database aur yahan pe aap dekhenge ki more than 62000 people have enrolled themselves yahan pe register karna padta hai register karne ke baad mein aapko ek form aata hai usme aapko aapki khud ki information deni padti hai aur usme register hona padta hai तो आपको कोई भी टॉपिक के ऊपर कोई रिसोर्स पर्सन चाहिए तो यू कैन सर्च दिस पर्टिकुलर डेटाबेस ओके। देन इंफ्लिपनेट हैज आल्सो क्रिएटेड वन इंटीग्रेटेड ई कंटेंट पोर्टल दैट इज विद्यामित्रा। देखिए ऑनलाइन कोर्स मटेरियल्स देते हैं एक्सपर्ट नोट्स देते हैं वीडियो लेक्चर्स देते हैं और ई बुक्स को एक्सेस देते हैं इन ऑल द सब्जेक्ट्स यू कैन सी एग्रीकल्चरल साइंसेज बायोलॉजिकल साइंसेज केमिकल साइंसेज फिजिकल साइंसेज आर्ट्स एंड सोशल साइंसेज इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी एंड मेडिकल एंड हेल्थ साइंसेज राइट। इसमें हम और देखेंगे जैसे इसमें सब सब्जेक्ट्स भी यहाँ पे
उन्होंने दिए हुए हैं. एंड ऑल्सो वन थिंग यू कैन सी ओवर हियर, इतने सारे टेक्स्ट ई टेक्स्ट है 44,450, इतने सारे ट्यूटोरियल्स एंड वीडियोस है, और ये यूजी लेवल के इतने, पीजी लेवल के इतने और अदर्स इतने सारे चीजें हैं. सो दीज आर ई कंटेंट क्रिएशन. एंड शोधगंगा के बारे में आपको सबको पता है, इसके बारे में मैं ज्यादा नहीं बोलूंगी, लेकिन एक चीज मैं यहाँ पे बताऊंगी. यहाँ पे आपको फुल टेक्स्ट थीसिस मिलते हैं, अवार्ड होने के बाद में आपका थीसिस भी जो है वो जाएगा ये शोधगंगा पे अपलोड होने के लिए. इसमें मैं आपको एक चीज बताना चाहती हूँ. एक्चुअली यहाँ पे कीवर्ड लिया है बुद्धिज्म. ओके, बुद्धिज्म पे अगर शोधगंगा में आप सर्च करेंगे तो यू विल रिसीव 166 पीएचडी थीसिस, राइट? ओके, तो ये नंबर आपको ध्यान में रखिए, थोड़ा सा ध्यान में रखिए इसको. सपोज आई वांट टू सी वन ऑफ द थीसिस, तो आप इस प्रकार से उसको ओपन करेंगे और वो पूरा पढ़ेंगे. दैट इज वेरी इजी थिंग. ओके, एक चीज यहाँ पे बताना चाहूंगी कि शोधगंगोत्री इज ऑल्सो पार्ट ऑफ शोधगंगा. यहाँ पे आपको सिनॉप्सिस मिलेंगे, देन मेजर एंड माइनर रिसर्च प्रोजेक्ट्स वगैरह जो है उसके लिए आपको ये रिपोजिटरी मिलती है. यहाँ पे आप देखेंगे कि ऑनगोइंग आपके टॉपिक से रिलेटेड किसी और का काम चल रहा है क्या, तो उसके लिए आप यहाँ पे सिनॉप्सिस सर्चेस कर सकते हो. जैसे बुद्धिज्म पे मुझे ये एक चीज मिली और उसका ये सिनॉप्सिस जो है यू कैन एक्सेस ऑनलाइन. तो आप कंपेयर कर सकते हो कि क्या फर्क है दोनों के ऑब्जेक्टिव्स में, हाइपोथेसिस में. तो इस प्रकार से यू कैन सर्च दिस पर्टिकुलर लाइट. ओके, नाउ यू कैन ब्राउज सर्च. ओके, दिस वे. नाउ आई एम कमिंग टू अ वेरी इंपॉर्टेंट सोर्स, दैट इज एनडीएलटीडी. एनडीएलटीडी स्टैंड्स फॉर Network Digital Library of Thesis and Dissertation. Okay. अभी इसका काम क्या है? See, when you click on this thesis resources, तो आपको यहाँ पे आखिरी में देखेंगे आप यहाँ पे इंडिया शोधगंगा. जैसे शोधगंगा इज द ETD रिपोजिटरी फॉर इंडियन यूनिवर्सिटीज, वैसे ही ऑस्ट्रेलिया की ट्रोव है, बांग्लादेश की ये है, देन बेल्जियम की ये है, ब्राजील की ये है, कनाडा का थीसिस कनाडा है, यूरोप का डार्ट है. ओके, देन यू कैन सी फ्रांस का थीसिस फ्रांस है. और इसको स्क्रॉल डाउन करेंगे आप तो यहाँ पे यूके और यूएसए के भी रिपोजिटरीज है. तो एनडीएलटीडी ने क्या किया है कि उसने एक ग्लोबल प्लेटफॉर्म बनाया है टू सर्च द ETDs ऑफ ऑल ओवर द वर्ल्ड. अगर आप इसमें सर्च करोगे तो आपको पूरे थीसिस जो है वर्ल्ड वाइड अलग अलग यूनिवर्सिटी से आपको एक जगह मिलेंगे. देखिए इसमें ग्लोबल ETD सर्च करके उन्होंने एक सर्चिंग पॉइंट दिया है, तो उसमें आप देखेंगे मैंने कीवर्ड दिया बुद्धिज्म. देखिए हमें शोधगंगा में कितने थीसिस मिले थे, 166. नाउ आई एम सर्चिंग NDLTD विद द सेम कीवर्ड, तो मुझे थीसिस आए 3121. अभी समझ में आया ये प्लेटफॉर्म क्यों इम्पोर्टेंट है NDLTD. सो 3121 थीसिस मुझे रिट्री हुए. यू कैन सी द फिल्टर्स गिवन हियर. तो इसमें आपको एक ट्रेंड भी नजर आएगी कि बुद्धिज्म पे ज्यादा रिसर्च चाइनीज भाषा में है. फिर इंग्लिश के 907 थीसिस है, मतलब यहाँ आपको 166 थीसिस मिल रहे हैं, वहाँ यहाँ आपको 907 थीसिस मिल रहे ग्लोबली, राइट? अभी यहाँ पे देखिए ये आपको बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रॉम रिव्यू ऑफ लिटरेचर पॉइंट ऑफ व्यू ऑल्सो. आप यहाँ पे देखेंगे दीज आर वेरियस थीसिस. इसमें से मुझे एक थीसिस देखना है, दैट इज बुद्धिज्म इन साउथ अफ्रीका. तो ये थीसिस यहाँ पे खुल जाता है, आपको उसको डीप में सर्च करते हुए वो थीसिस के फुल टेक्स्ट रिकॉर्ड तक जाना है. ओके, अभी यहाँ पे देखिए ये फुल टेक्स्ट थीसिस खुल गया है, 443 पेजेस का ये थीसिस है, यू कैन सी ओवर हियर. एंड इट इज बुद्धिज्म इन साउथ अफ्रीका फ्रॉम टेक्सुअल इमेजिनेशन टू कॉन्टेक्सुअल इनोवेशन, एंड इट वाज अवार्डेड बाय यूनिवर्सिटी ऑफ केप टाउन साउथ अफ्रीका. ओके, सो NDLTD इज ऑल्सो अ वेरी इंपॉर्टेंट सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन. आप उस पे में भी सर्च करिए जब भी आप रिलेटेड डाटा ढूंढेंगे तो. और अगर आपको कुछ किताब चाहिए या कोई जर्नल चाहिए जो आपकी यूनिवर्सिटी
में उपलब्ध नहीं है, तो यू कैन यूज इंडकैट ऑफ इंफिनिट। इसमें उन्होंने काफी यूनिवर्सिटीज के ओपैक्स को मर्ज किया है यहाँ पे, एफ सर्चेबल बनाया है, तो आपको लोकेशन पता चल जाती है कि वो बुक कौन सी यूनिवर्सिटी लाइब्रेरी में अवेलेबल है। ओके, सो दिस इज इंडकैट, एंड यू कैन ऑल्सो गो बाय यूनिवर्सिटी नेम। सपोज मुझे अमरावती यूनिवर्सिटी के बुक्स देखने हैं, तो सिलेक्ट अमरावती यूनिवर्सिटी, तो ये आ गया, और आप उसके ऊपर में आराम से सर्च कर सकते हैं, इज इंडकैट। वैसे ही वर्ल्ड कैट है, मतलब पूरे वर्ल्ड का कैटलॉग, एंड इट इज मेंटेन्ड बाय OCLC। तो इसमें देखिए इनके बहुत सारे प्रोडक्ट्स भी हैं, जैसे कंटेंट डीएम है, ओके। और इसमें देखिए म्यूजियम के जो पीसेस होते हैं, शो पीसेस, उनके एंट्री से लेकर बहुत सारा वास्ट डेटाबेस है, दैट इज वर्ल्ड कैट, ओके। और एक निस्केयर जो है, एक साइंटिफिक सीरियल्स इंडिया के जो है, उसका एक डेटाबेस मेंटेन करती है। निस्केयर इज द यूनिट ऑफ लेबोरेटरी ऑफ CSIR, ओके। और आप देखेंगे कि इतने सारे जर्नल्स का डेटा जो है वो उनके पास में है, बिब्लियोग्राफिक डेटा, ओके। और ये हो गया, अभी हमने देखे काफी सोर्सेस, देखे हमने ई जर्नल्स देखे, फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल ई बुक्स देखे, देन हमने ETP रिपोजिटरीज देखी। ETP रिपोजिटरीज में इंप्लीमेंट आपको पता, इंप्लीमेंट नहीं, सॉरी, शोधगंगा आपको पता ही था, लेकिन NDLTD से आप और ज्यादा रिसर्च कैसे ढूंढ निकाल सकते हो उसके बारे में हमने देखा। नाउ आई एम कमिंग टू OCW। OCW स्टैंड्स फॉर ओपन कोर्सवेयर, ओके। अभी देखिए ओपन कोर्सवेयर की जो कंसेप्ट है वो एक्चुअली शुरू हुई MIT यूनिवर्सिटी से। इसका एक सिंपल सा मीनिंग है ओपन कोर्सवेयर का, सी दिस इज अ कोर्स, दिस इज द सिलेबस ड्राफ्टेड, एंड नाउ एक्सपर्ट्स आर राइटिंग ई कंटेंट्स एंड प्रोवाइडिंग इट ऑनलाइन, ओके। तो वो कंसेप्ट होता है OCW का। तो अभी ये जो कोर्सेस है ऑनलाइन, तो उसके लिए एक्सपर्ट्स लोग कोर्स का मटेरियल बना के ऑनलाइन दे रहे हैं। अभी MIT यूनिवर्सिटी जो है उनके तकरीबन अभी लेटेस्ट फिगर 2200 के ऊपर है, 2200 वेब कोर्सेस जो है उनके चल रहे हैं, ओके। तो इसमें उन्होंने डिपार्टमेंट वाइज अरेंज किए हैं, और देखिए हम भी इसमें छोटे छोटे कोर्सेस बहुत अच्छे हैं, जैसे स्टैटिस्टिकल मेथड्स के कोर्सेस इसमें बहुत अच्छे हैं, जो हमारे कलीग ने किए हैं इसमें, ओके। तो इसमें देखिए जैसे अंडर ग्रेजुएट लेवल, ग्रेजुएट लेवल के कोर्सेस है, और इस प्रकार से छोटे छोटे कोर्सेस है, और वो आप देखेंगे, और उनके एक्सपर्ट्स ने बनाए हुए लेक्चर नोट्स आपको यहाँ पे मिल रहे हैं, ओके। देखिए ये PDF फॉर्मेट में आपको टीचिंग नोट्स मिल जाते हैं, उनके एक्सपर्ट्स के बनाए गए, इकोनॉमिक स्किल से रिलेटेड है, यू कैन सी एग्जाम्स एंड सॉल्यूशंस भी ऑनलाइन होते हैं, एंड यू कैन सी दीज आर ऑल लेक्चर नोट्स गिवन, हिस्ट्री के भी है, तो हर एक विषय के जो ऑनलाइन कोर्सेस है उसके नोट्स आपको यहाँ पे मिलेंगे। उसके बाद में आता है NPTEL, ओके। NPTEL जो है दैट इज द ओल्ड 7 IITs और ये इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस जो है, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस, उनका एक प्रोजेक्ट है NPTEL, और यहाँ से इंजीनियरिंग के बहुत सारे लोग ये बैच में हैं, आप सब लोगों को ये पता होगा, बाय डिसिप्लिन बाय कंटेंट टाइप आप यहाँ पे जा सकते हैं। सपोज इफ वांट टू नो वीडियो कोर्स, तो वीडियो कोर्स आ जाता है, वीडियो लेक्चर्स जो IIT प्रोफेसर्स के हैं, दोज यू कैन सी फ्रॉम दिस पोर्टल, और ये कुछ वेब ये है इंस्टीट्यूशन वाइज भी आप देख सकते हो, दिस वे यू कैन वेब कोर्सेस भी जो है ई टेक्स्ट यू कैन डाउनलोड फ्रॉम दिस, ओके। इग्नू का भी जो है मटेरियल दैट इज ऑल्सो अवेलेबल इन ई ज्ञानकोश, इग्नू के बहुत अच्छे अच्छे नोट्स है ई ज्ञानकोश में, आप इसको भी देख सकते हो, ओके। और यहाँ पे आप देखेंगे ये कम्युनिटी कलेक्शन के हिसाब से आपके सब्जेक्ट्स, मैंने लाइब्रेरी साइंस का एक सब्जेक्ट चूज किया, तो उसमें देखिए जैसे यहाँ पे वीडियो लेक्चर शुरू हो गया, राइट, देन सेल्फ लर्निंग मटेरियल, जैसे स्कूल ऑफ सोशल साइंसेस में गए, इसमें हमने मास्टर्स डिग्री
प्रोग्राम लिए, इसमें हमने एमलिप लिया, तो ये आ गए मॉड्यूल्स, फिर आ गए ब्लॉक्स, और फिर आ गए यूनिट्स, और ये आप जो ओपन करेंगे तो ये टिपिकल जो इग्नू का पैटर्न है उसमें उनके जो बुकलेट्स है वो आपको यहाँ से एक्सेस करने मिलेगी, राइट। देन एनसीईआरटी का भी एक ये है डिजिटल इनिशिएटिव, और उन्होंने क्लास 1 से लेकर क्लास 12 तक के पूरे टेक्स्ट बुक्स जो है दीज आर अवेलेबल ऑनलाइन। ओके, सिलेक्ट द क्लास, सिलेक्ट द सब्जेक्ट, सिलेक्ट द बुक टाइटल। मैंने ये जीव विज्ञान लिया, बायोलॉजी का बुक। सपोज आई वांट टू सी चैप्टर 6, यू कैन क्लिक हियर एंड यू कैन गो फॉर दैट। देयर आर सम स्मॉल सोल डिजिटल लाइब्रेरी प्रोजेक्ट्स एट स्कूल लेवल आल्सो। आप देखेंगे जैसे एक प्रोजेक्ट था उसमें शिष्या था, तो उसमें इस प्रकार से उन्होंने सीबीएसई स्कूल्स के लिए बनाया था। तो जैसे फिजिक्स डिस्क्राइबिंग मोशन, तो ये चैप्टर पे कितना एक मार्क का कौन सा क्वेश्चन आ सकता है उसका आंसर क्या है, 2 मार्क कौन सा क्वेश्चन आ सकता है उसका आंसर क्या है, इस प्रकार से ये कंटेंट क्रिएट किया गया था। एंड विजन मेट जो था वो देखिए क्लास 11 बायोलॉजी नोट्स के साथ साथ एनिमेटेड प्रेजेंटेशन भी उन्होंने इसमें प्रोवाइड किए थे, दैट इज व्यू एनिमेशन। ओके, सो इस प्रकार से ब्यूटिफुल एनिमेटेड प्रेजेंटेशंस। और ईपीजी पाठशाला आपको सबको पता है इट इज वेरी इंपॉर्टेंट सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन नाउअडेज। ईपीजी पाठशाला बहुत सारे क्वालिटी लेक्चर्स आपको यहाँ से मिलेंगे टीचर्स के, जैसे लाइफ साइंसेस है, बायोकेमिस्ट्री, न्यूट्रिशन पढ़ना है तो यू कैन सी बायोकेमिस्ट्री, सिलेक्ट द पेपर, देन सिलेक्ट द मॉड्यूल, देन 4 क्वाड्रेंट्स में आपको ये सब मिलेंगे, ठीक है। और यहाँ पे देखिए ये पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन शुरू हो गया, दिस इज द टीम, टीचर आपको समझा रही है फंक्शंस ऑफ फूड्स, राइट। और आपको सबको पता है कि स्वयं मुक्स का प्लेटफॉर्म जो है अभी जो बहुत इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव है, ओके, फ्री ऑनलाइन कोर्सेज जो है हमारे लिए भी शुरू हो गए हैं अभी, सो वी आर ऑल्सो प्रोग्रेसिंग टूवर्ड्स दिस ई लर्न। नाउ यू कैन सी यूजीसी का सीईसी करके एक प्रोग्राम था, दैट वाज कंटेंट इनिशिएटिव। यू कैन सी इंजीनियरिंग से रिलेटेड लर्निंग ऑब्जेक्ट्स उन्होंने यहाँ पे बनाए थे, दिस इज द क्वेश्चन, दिस इज द आंसर, और यहाँ पे टीचर आपको समझा रहा है, दिस इज द स्मॉल लर्निंग ऑब्जेक्ट ऑफ 1 मिनट 41 सेकेंड्स। तो ऐसे लर्निंग ऑब्जेक्ट रिपोजिटरी वो देती है, और उन्होंने काफी विषयों के रिपोजिटरीज बनाई। जब मैंने मेरे इसका देखा तो एक ही सैंपल वहाँ पे अवेलेबल था, सो मैंने यूजीसी को मेजर रिसर्च प्रोजेक्ट दिया था इन 2009, क्रिएशन ऑफ लर्निंग ऑब्जेक्ट रिपोजिटरी लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंस। तो मुझे उसके लिए 2009 में यूजीसी ने 7,63,000 रुपीज दिए थे वो क्रिएट करने के लिए, और हमने वो बनाई थी। देखिए जैसे मुझे बॉटनी के बारे में जानना है, ओके, तो बॉटनी में मुझे मनी प्लांट देखना है, तो इस प्रकार से लर्निंग ऑब्जेक्ट्स बनाए थे। और ये जो है ये मेरा ये है बनाया हुआ रिपोजिटरी अंडर दैट मेजर रिसर्च प्रोजेक्ट। इसमें मैंने मूडल में ही बनाया था, क्विजेस भी डाली थी, लेक्चर नोट्स भी थे और वीडियो लेक्चर्स भी थे। ओके, तो इस प्रकार से दिस इज एक्चुअली द information sources available to you. You can use these resources for your further searching, right? I have finished with open access, but I would like to cover some research metrics after 5 minutes break. Priti madam? Yes madam, 5 minutes break ghevya mag next chalu karu. आणि मग आपण जाऊया. येस मॅम, ओके.